अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके उठते बैठते कट कट की आवाज़ आती है, जोड़ों में कट कट की आवाज़ आती है। इस कट कट की आवाज़ से इतने परेशान है, फिर दर्द भी रहने लगा आपके। इस कट कट की आवाज़ से फिर जोड़ों में हल्का हल्का दर्द भी बढ़ने लगा। कट कट की काफ़ी आवाज़ रहती है, काफ़ी ट्रीटमेंट कर लिया, आराम नहीं मिल पा रहा है। जो मैं बताता हूँ उसका इस्तेमाल करना है। आपको क्या करना है, खजूर का गोंद 100 ग्राम ले लेना है, 20 ग्राम शिलाजीत ले लेनी है। इन सबको मिक्स करने के बाद पाउडर बना लेना है, और बनाने के बाद इनकी एक चने के दाने के बराबर टेबलेट बना लेनी है, गोलियां बना लेनी है। गोलियां बनाने के बाद सुबह शाम दूध से इस्तेमाल करना है। दूध से अगर इस्तेमाल करते हैं कट कट की आवाज़ बिल्कुल सही हो जाएगी इंशाल्लाह। अल्लाह की रहमत से। हमारा वीडियो अच्छा लगा फॉलो करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।